तो दोस्तों, क्या आप जानते हैं बारिश कैसे होती है? क्या आपने कभी सोचा है आसमान से पानी नीचे कैसे आता है? आखिर बारिश होती कैसी है? बारिश एक नेचुरल प्रोसेस है जिसे हम कहते हैं वाटर साइकिल यानी जल चक्र। जब सूरज की गर्मी पड़ती है तो नदी, तालाब और समुद्र का पानी भाप बनकर ऊपर उड़ जाता है। इसी प्रोसेस को कहते हैं इवापोरेशन। ऊपर जाकर ये भाप ठंडी हो जाती है और छोटे छोटे पानी की बूंदों में बदल जाती है। इसे कहते हैं कंडेंसेशन और इसी से बादल बनते हैं। जब बादल में बहुत ज़्यादा पानी जमा हो जाता है तो वो भारी हो जाते हैं और पानी बूंद के रूप में नीचे गिरता है। इसे कहते हैं बारिश या प्रेसिपिटेशन। तो दोस्तों, यही है बारिश का पूरा साइकिल। भाप बनना, बादल बनना और फिर पानी का गिरना, इसी ही हम कहते हैं वाटर साइकिल। थैंक यू। जब अब भी बारिश होगी आपको इसका साइंस ज़रूर याद आएगा।